लगातार आने वाली खांसी को कैसे रोकी जाए? तो खांसी के प्रकार, लक्षण, कारण और बार बार खांसी आने पर आप अदरक के टुकड़े को चबा कर सकते हैं। इससे खांसी में राहत मिलती है। आप एक चम्मच अदरक के रस के साथ शहद को मिलाकर खा सकते हैं। इसके अलावा आप अदरक को उबालकर उसका काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। इससे सूखी खांसी में बहुत आराम मिलता है।